हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर सौरभ भारद्वाज। आज की जो मेडिसिन है वो कालीम्यूर 6X है, जो कि एक तरह की एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन है। आप इसको फीवर के केसेस में भी दे सकते हैं। पुराना कफ हो, जहाँ स्पूटम बलगम वाइट कलर का बाहर आ रहा हो, उस केस में भी आप ले सकते हैं। साथ ही डीफनेस, सुनने में थोड़ी सी भी कमी हो, वहाँ पे भी आप ये मेडिसिन दे सकते हैं। आँखों में रेडनेस हो, उस केस में भी ये मेडिसिन दे सकते हैं। डैंड्रफ हो बालों में, वहाँ भी आप ये मेडिसिन दे सकते हैं।